वो जो बड़ा करते हैं टाकी लीवर, तो ये दंतराल ये प्लेट में टच करता है। यहाँ देखिए ये प्लेट में टच करता है। तो कैसे बनाएंगे भाई, ये बहुत आसान है। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है, दुकान पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, मैकेनिक से दिखाने से कोई मतलब नहीं है। केवल आपको इसके लिए ये इस टाइप का एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए और ये बहुत आसान तरीके से सही हो जाएगा। तो देखिए ये सही करने के लिए आपको मशीन को ऐसे करना पड़ेगा और यहाँ पे ये जो पेच खोलना है, ये नीचे वाला जो पार्ट है ये पुर्जा है, इसको खोलना है। यहाँ देखिए ये जो पेच है, इस पेच को आपको सावधानी से खोलना है, हाथ बचा के, ये स्लिप ना हो। ठीक है, यहाँ देखिए हमने इसको खोल दिया। इसको खोलने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, ये छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर से यहाँ पे, और इसको आपको थोड़ा सा ऊपर उठाना है, यहाँ से ऐसे। यहाँ देखिए हमने उठा दिया, इसको ऊपर उठा देना है। उसके बाद सेम जस्ट ये जैसे था वैसे ही इस पेज को आपको टाइट कर देना है। तो यहाँ पे हम इसको टाइट कर देते हैं भाई। देखिए ये आपका हो गया। मशीन को हम करते हैं सीधा, उसके बाद हम मशीन को चलाते हैं और देखते हैं ये जो दंतराल उसमें अब टच करता है कि नहीं करता है। तो यहाँ देखिए भाई अब ये टच नहीं करता है। ये जो टाकी लीवर है ये पूरा फुल है, 5 पे है। ठीक, उसके बाद इस मशीन को हम चलाते हैं। यहाँ देखिए ये आपका सही हो गया। तो भाई इस तरह से आप लोग बहुत आसान तरीके से ये सही कर सकते हैं। ठीक है, इसमें अब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। जैसे ये प्रॉब्लम है, जैसे उन्हें बनाया सेम ऐसे आपको भी बनाना है। उसके बाद यहाँ से इसको आप बड़ा करिए या छोटा करिए, चाहे जैसे भी चलाइए। अब ये जो दंतराल है, ये दंतराल है, अब इस प्लेट में टच नहीं करेगा, नहीं लड़ेगा। अगर टच करेगा, लड़ेगा तो मशीन जाम चलेगी और आवाज़ करेगी। केवल ये लड़ेगा, टच करेगा इसकी वजह से। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको क्या चाहिए, केवल एक इस टाइप का स्क्रू ड्राइवर चाहिए बस। इसके हेल्प से आप लोग बहुत आसान तरीके से सही कर सकते हैं, बना सकते हैं। और ये छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर। ठीक है दोस्तों, आप लोग नाराज ना होइएगा, यहाँ पे यूट्यूब पे आ जाइए और यहाँ पे चैनल है मेरा ये इंग्लिश बाई एलम सर, ENGLISH इंग्लिश विथ एलम सर, एलम सर। दोस्तों इसको आपको सर्च करना है और यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से केवल आपको सब्सक्राइब कर देना है दोस्तों। सब्सक्राइब करके यहाँ पे बस, और यहाँ पे वीडियो वॉच करिए, इंग्लिश सीखिए, अपने बच्चों को सिखाइए, भाइयों को भेजिए। इंग्लिश बहुत इम्पोर्टेंट है दोस्तों इस समय। तो सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए इस चैनल को, ये भी अपना ही चैनल है। तो हम आशा करते हैं दोस्तों आप लोग ज़रूर सपोर्ट करेंगे इस चैनल को। ये चैनल अपना ही है दोस्तों, ऐसा नहीं सही नहीं बैठता है, सही बैठ भी जाता है तो नीडल कभी इस साइड लड़ता है या फिर उस साइड लड़ता है। तो ये लगाते समय, न्यू प्रेशर फुट लगाते समय अच्छे से नहीं बैठता है। तो कैसे बैठाते हैं, कैसे सेटिंग करते हैं, ये इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं। इसको आपको खोल देना है, नीडल ऊपर आएगा और यहाँ इसमें क्या हो गया कि तुम इसमें लगा रहे थे, यहाँ देखिए ये कट गया है, ये कट गया। और ये जो पिन है, ये पिन ये ढीला पड़ गया है चलाते समय। जब मशीन स्पीड से चल रही है तो ये जो पिन ये बार बार बाहर आ जा रहा है। ठीक है, यही प्रॉब्लम है। और यहाँ से ये थोड़ा सा कट गया है और इसमें ये इस तरह से ये चला गया है, इस तरह से ये यहाँ देखिए ये इसमें पले आ गया है, ये कट गया है। ऐसे जब इसको आप ऐसे हिलाएंगे तो ये कट गया, इसलिए इसमें हम न्यू लगा रहे हैं। भाई मशीन ये स्पोर्ट का है, मशीन स्पीड से चलती है, मोटर से चलती है, इसीलिए जो भी सामान लगाएंगे परफेक्ट लगाएंगे। अगर ये ख़राब हो जाता है, न्यू नहीं लगाते हैं, तो जब आप सिलाई करेंगे तो कपड़ा कभी इधर जाएगा कभी उधर जाएगा, सिलाई बिल्कुल ये सीधी नहीं करेगी, कपड़ा आपका अच्छे से नहीं खींचता है, मशीन टाका देता है ये ख़राब होने की वजह से। ठीक है, बस आपको कुछ नहीं करना है, नया वाला प्रेशर फुट इसमें लगा देना है। लगाते समय अच्छे से नहीं बैठेगा तो ये हम बताएंगे इसको कैसे बैठाना है, कैसे लगाना है। टाइट यहाँ पे इसको करिए नीचे, उसके बाद इसको टाइट करिए। यहाँ देखिए हमने टाइट कर दिया। अब देखिए प्रॉब्लम ये होता है, ये लगाने के बाद ये बिल्कुल बराबर नहीं बैठता है। यहाँ देखिए हमने इसको लगा दिया, लेकिन यहाँ देखिए ये किस तरह से ये आया हुआ है, बस ऐसे ही आता है और आप लोग परेशान हो जाते हैं। आप लोग लगता है भाई ये तो प्रेशर फुट ख़राब है, क्यों नहीं बैठ रहा है। तो भाई बैठता नहीं है, किसी की सिम बैठ जाता है, लेकिन किसी की सिम बैठाना होता है। इसके लिए अब हमको क्या चाहिए,
14-15 का पाना चाहिए। और यहाँ पे देखिए ये बीच में नहीं है, तो इसको हम ऐसे करते हैं इतना पे। ये देखिए अभी भी ये बराबर नहीं है, यहाँ पे देख सकते हैं बराबर नहीं है। इसको आपको ऊपर करना है और यहाँ पे आपको हथौड़ी मारना है। यहाँ पे जब आप हथौड़ी मारेंगे तब ये थोड़ा सा ये इधर आ जाएगा। इधर आएगा तो बिल्कुल ये नीडल ये बिल्कुल बीचों बीच में गिरेगा। यहाँ देखिए अभी हम चलाते हैं तो ये यहाँ देखिए नीडल ये किस साइड ये लड़ रही है, यहाँ पे इस साइड ये लड़ के चल रही है। तो इसको ऊपर करेंगे, नीडल को ऊपर करेंगे और हथौड़ी से यहाँ पे इस पर मारेंगे तब ये उधर जाएगा। तो चलिए भाई यहाँ से हम इसको मार के सही करते हैं। यहाँ देख सकते हैं बहुत हार्ड है, इसको थोड़ा और हथौड़ी मारना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आपको जब ये एक बार दो बार हथौड़ी मारने से अगर ये नहीं जाता है तो यहाँ से नीडल को खोल लेना है, क्योंकि नीडल नहीं खोल लेंगे तो यह हथौड़ी नीडल पे लगेगा, नीडल टूट जाएगा। इसलिए नीडल को खोल लेना है। और यहाँ पे कभी भी इसको हथौड़ी मारना है तो इसको नीचे करके नहीं, इसको ऊपर करके। और ये ध्यान देना है कि ये नीडल बार पे ना लगे हथौड़ी। नीडल बार पे अगर हथौड़ी लगता है तो सारा सेटिंग ये आउट हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो हम हो सके तो इसको भी हम खोल देते हैं। अब हम इस पे मारेंगे, यहाँ पे पेच पे नहीं मारना है, यहाँ पे मारना है आपको थोड़ी। चलिए यहाँ पे मारते हैं और ऐसे देखते भी रहना है। यहाँ देखिए भाई ये आपका हो गया। थोड़ा सा हमने इसको ज़्यादा ही इधर मार दिया। यहाँ देखिए ये आपका बिल्कुल ये बीचों बीच में, यहाँ देखिए ये आ गया। इसको हम ये देखते हैं, ये पेस्ट को टाइट करते हैं, पेस्ट ढीला हो जाता है हथौड़ी मारने से। यहाँ देखिए यहाँ देख सकते हैं ये थोड़ा सा ज़्यादा ही इधर आ गया, तो हथौड़ी से इसको मार के थोड़ा उधर कर लेते हैं। यहाँ देखिए ये आपका हो गया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आपका बिल्कुल बीचों बीच में आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें नीडल लगा के देखते हैं। इसमें नीडल लगाइए, चुटकी लगाइए और नीडल लगाइए। देखिए अभी आपका बिल्कुल ये बीचों बीच सेंटर में आ गया। देखिए इसको हम चला रहे हैं, ये बिल्कुल बीचों बीच में ये आ गया। बस यही होता है भाई, नया प्रेशर फुट लगाने के बाद भी बराबर नहीं बैठता है, क्योंकि ये काली मुंडी है। जुकी मशीनों में चाहे आप कोई भी प्रेशर फुट लगाइए बिल्कुल ये बराबर बैठ जाता है, लेकिन इसमें नहीं होता, इसमें बैठाना पड़ता है। अब ये देखिए ये हो गया, मशीन चल रही है, बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।